इसको हमने अब ऑन कर दिए। इसका ना आवाज़ देता है जब इसको नशाफे में चलाते हैं ना, सूखने वाले में कपड़ों में चलाते हैं तो ये आवाज़ देता। अब इसकी आवाज़ को चेक करेंगे हम, क्या मुश्किल है फिर बताते हैं आपको। ये स्पिन है, स्पिन कहते हैं नशाफा। इस पर चालू करेंगे तो इसका साउंड देगा, काफ़ी ज़्यादा साउंड देता है। जब फास्ट चलता है ना तो फिर साउंड देता है काफ़ी ज़्यादा। डेवो की वॉशिंग मशीन है। अब ये फास्ट चली है, फास्ट चलेगी तो इसमें साउंड आएगा। ये फास्ट फास्ट चल रही है तो इसका साउंड शुरू हो गया। देखा, काम में भी लग गई है और ये वाइब्रेशन भी करने लग गई और साउंड भी इसका जो है ना शुरू हो गया काफ़ी ज़्यादा। इसकी प्रॉब्लम होती है दो, इसका बैरन भी ख़राब होता है, इसका जो वो होता है गेयर उसकी भी प्रॉब्लम हो सकती है। दोनों चीज़ों में से एक प्रॉब्लम हो सकती है, जो वाइब्रेशन कर रहा है और साउंड दे रहा है।